ये खतरनाक चोर देखता है कि दूल्हा और दुल्हन चिकन को देख अपनी लार टपका रहे हैं। वह तुरंत एक भाला उठाता है और निशाना लगाकर उसे चिकन पर मारता है, जिससे चिकन जाकर पेड़ से टकराकर फिर उसके सामने आकर गिर जाता है और वह उसे लेकर भागने लगता है। सभी बाराती लोग और दूल्हा दुल्हन उसका पीछा करने लगते हैं। भागते वक्त रास्ते में चोर को एक घोड़ा मिल जाता है और वह उस पर बैठकर तेजी से भागने लगता है। जब बाराती लोग रास्ते में एक गाड़ी को देखते हैं तो गाड़ी पर बैठकर चोर का पीछा करने लगते हैं। वह सभी लोग चोर का 1 घंटे से पीछा कर रहे हैं पर उसे पकड़ नहीं पा रहे हैं। तभी अचानक चोर घोड़े पर से उतरकर एक बाल्टी में रखे गंदे पानी को गाड़ी के ऊपर फेंक देता है, जिससे उन्हें कुछ दिखता नहीं है तो गाड़ी वाला ब्रेक मार देता है, जिससे बेचारा कल्लुआ नीचे गिरकर इस केले के पेड़ से टकरा जाता है। तभी अचानक एक केला उसके सर पर गिरता है और वह बेहोश हो जाता है।